हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शिव कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल आयुर्वेद सॉल्विंग अड्डा में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कफ की टैबलेट के बारे में। ठीक है, कफ सिरप के बारे में तो आपने बहुत सुना होगा, बट मैं कफ टैबलेट के बारे में बात करूंगा। ठीक है, ये मैं क्यों बात कर रहा हूँ कि होता क्या है, अक्सर हम लोग कफ सिरप खरीद लेते हैं, वो अराउंड आती है लगभग 70 80 90 100 तक की आ जाती है। ठीक है, और होता है क्या, आप 2 4 दिन पीते हैं फिर पड़ी रह जाती है, ख़राब हो जाती है। तो इससे बेटर है आप कफ की टैबलेट यूज़ करें। कितने की पड़ेगी ये आपको? 3 टैबलेट 8 रुपए की पड़ जाती है। तो अगर आप लेंगे तो 6 7 हद से हद लेंगे तो आपका 20 25 रुपए में काम चल जाएगा। आप ये मान के चले हद से हद। ठीक है, तो 15 20 रुपए में काम चल जाएगा, तो आपको सिरप नहीं लेना पड़ेगा। इससे आप आपका वो सिरप के जो आपके एक्स्ट्रा पैसे हैं वो बच जाएंगे और आप ठीक हो जाएंगे जल्दी। ठीक है, तो इसमें जो टैबलेट आती है वो ली कफ नाम से आती है। ली कफ टैबलेट, ये कफ की टैबलेट है। ठीक है, इसमें भी वही कंटेंट है जो जनरली कफ सिरप में होते हैं। एक है गुआफेनेसिन, ठीक है, जो कि एक्सपेक्टोरेंट होता है। ठीक है, ब्रोमोहेक्सिन है, म्यूकोलिटिक होता है। ठीक है, और क्लोरफेनिरामीन है जो कि एंटीहिस्टामिनिक होता है। डेक्स्ट्रोमेथार्फन है जो कि कफ सप्रेसेंट होता है। एक्सपेक्टोरेंट का क्या मतलब होता है? जो भी जैसे ट्रैकिया में आपका जो कफ जम जाता है उसको बाहर निकालने का काम आता है। ठीक है, तो ये कब यूज़ किया जाता है? जब गीली खांसी होती है, जब कफ बलगम आता है उसमें। ठीक है, ब्रोमोहेक्सिन है, कफ जम गया तो उसको गीला करना, उसको निकालना है, उसको डिज़ोल्व करना है। डिज़ोल्व करके फिर वो गुआफेनेसिन अपना बाहर निकाल देगा। ठीक है, क्लोरफेनिरामिन एंटीहिस्टामिनिक है। ठीक है, तो ये एलर्जिक रिएक्शन टाइप से होता है। ठीक है, कई बार एलर्जी होता नहीं कि डस्ट वगैरह जाती है तब भी खांसी आने लग जाती है, तो ये एक्सेसिव रिस्पॉन्स होता है। खांसी आना उस टाइम पे इतने ज़्यादा नहीं आनी चाहिए, तो उसके लिए क्लोरफेनिरामिन है। ठीक है, और फिर डेक्स्ट्रोमेथार्फन है, कफ सप्रेसेंट। ठीक है, जैसे खांसी ज़्यादा आती है तो अब भाई सोना भी है, तो डेक्स्ट्रोमेथार्फन इसमें है। तो यही चारों कंटेंट हैं इसमें, ये जनरली आपको कफ सिरप में भी मिलते हैं। ठीक है, हर कफ सिरप में ज़्यादातर ऐसे ही मिलते हैं, एक्सपेक्टोरेंट, म्यूकोलिटिक, एंटीहिस्टामिनिक, कफ सप्रेसेंट। तो ये जो नाम दे रखे हैं इनकी जगह दूसरे नाम हो सकते हैं, बट जनरली यही मिलते हैं। ठीक है, तो यही चीज़ है। तो थैंक यू।